बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना लघुचाप पर लघुचाप पुणी एक लघुचाप तेज बंगोपसागर पुणी सृष्टि है लघुचाप प्रबल वर्षार संभावना यहसबू जिला को आसंता 5 दिन पर्यंत सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग किछि जिला को रेड वार्निंग जारी होता बेले किछि जिला को येलो वार्निंग जारी जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर এই चैनल रे नुआ ही वीडियो देखुछंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु तेज बंगोपसागर सृष्टि होछि पुणी एक लघुचाप उत्तर बंगोपसागर और पार्श्ववर्ती अंचल में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होता बेले आगामी 2 दिन मध्य लघुचापटी पश्चिमबंग और झारखंड मुहां हेब यह प्रभाव में ओडिशार अनेक जिले में आसंता 5 ରୁ 7 दिन पर्यंत प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही है दृष्टि रखी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर आज 22 जिला को येलो वार्निंग जारी कर तेज यू जिला गुड़िक मध्य मालकानगिरी कोरापुट नवरंगपुर नुआपड़ा बलांगीर कंधमाल सोनपुर बौद्ध बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगोल नयगढ़ खोर्धा पुरी ढेंकानाल जाजपुर कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा भद्रक और बालेश्वर जिला आदि रही से 10 जिला को रेड वार्निंग जारी करा तेज से सब जिला गुड़िक हूँ बरगढ़ संबलपुर अनुगोल नयगढ़ खोर्धा ढेंकानाल कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा और भद्रक जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर जिलार गोटे 2टी स्थान में 12 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा हो पारे बोली पूर्वानुमान कर भारतीय पाणीपाग विभाग तेज येलो वार्निंग जारी होता अन्य 12 जिलार गोटे 2टी स्थान में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा हो पारे सेहीपरि आसंता काली 7 जिला और परदिन 5 जिला यहीपरि आसंता 2 तारिख पर्यंत वर्षा लगी रही कहुई तेज 31 ରେ पुणी एक लघुचाप सृष्टि होने संभावना रही।